हैव यू एवर वंडर्ड व्हाई डू योर नकल क्रैक्स? एक्चुअली हमारे जो जोड़ होते हैं इसके बीच में जो साइनोवियल फ्लूइड होता है, इसी फ्लूइड के कुछ गैस बबल्स बनते हैं। वो गैस बबल्स जब हम अपने इस जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं तो बबल वहां पे क्रैक करते हैं, जिसके क्रैक करने की वजह से नाइट्रस ऑक्साइड नाम की एक गैस निकलती है। ये वही नाइट्रस ऑक्साइड है जिसको हमने बचपन में लाफिंग गैस के नाम से पढ़ा था, और अक्षय कुमार स्टारर जो आपने हाउसफुल मूवी देखी थी उसमें भी इस गैस का जिक्र था। तो इस गैस के निकलने की वजह से वो पॉप साउंड क्रिएट होता है और वहीं पे आपको अपने जोड़ में आराम मिलता है, एक फील ऑफ ईज आता है।